இன்றைய தினம் விநாயக சதுர்த்தி விநாயகப் பெருமான் பார்வதி பரமேஸ்வரர்களுக்கு திருக்குவாரராய் அவதரித்த தினம் சதுர்த்தி திதி நட்சத்திரம் கூடிய தினத்தில் சுபஹோலையில் மகாகணபதி அவதரித்தார் இந்த மகாகணபதி ஸ்தோத்திரங்கள் பல உள்ளன அதில் முக்கியமான மந்திரங்களை மட்டும் இந்த பதிவில் சொல்கிறேன் கூடவே தொடர்ந்து வரக்கூடிய பதிவிலே மகாகணபதியினுடைய தேவைகளையும் சுருப்பமாக விவரிக்கிறேன் இந்த முறையில் மகாகணபதியின் முக்கியமான மந்திரங்களை சொல்கிறேன் அதை நீங்கள் ஒரு முறை கேட்டால் போதும் விநாயகப் பெருமானின் अनुग्रह ओं नमो गणेशा ओं राजपतिमंत्र मालामंत्र ओं नमो राजपते महवीरतभुजन काल विनाशना कालम संहर संहरा दमत मद मत त्रैलोक्यम मोहय मोहय ब्रह्म मोहय मोहय अचिन चपा नपर अक्रवा सर्व व्याधिम विनाशय विनाशया सर्व ग्रहान् धूर्ण्य नागान् मोदय मोदया शुभ सर्वतो मुखा ओम पार्श्व ओम श्री राज गणपतये नमः ओम अदितु पुर मुख्यवार महागणपति गणपती मंत्रम् श्वेतात् गणपती माला मंत्रः ओम नमो भगवते श्वेतार्क कगन बताजे स्वेदात कमुरनिवासा जवान सुदेव प्रियाया रक्षा प्रजापति रक्षा केशोर्य कुमार गुरवे ब्रह्माधी सोरा सोनवंतिरागेशन वापुषणाजा सचंकते कराजा सत्पवलंकते हाजा धर्मत वक्रतुण्ड गणपतये वर वरद सर्व पुरुष वशंकरः सर्व शुष्ट ग्रह वशंकरः मृग वशंकरः सर्व ईश्वर वशी गुरु वशी गुरु सर्व दूषान बन्धय बन्धय सर्व व्याधय न क्रंतय सर्व विषादि संहर संहर सर्व दारिध्यं मोजय मोजय सर्व विग्रान् छिनति सर्व वज्रां फोट गया फोट गया सर्व सत्रों उच्छाट गया उच्छाट गया सर्व समृद्धिंगोलोगोला सर्व गं क्या निशान था क्या निशान था या ओम कम कीम गुम कीम गुम कम गणपति होमं बड़स्वाहा

ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गङ्गणपदजयरवरद मेव समानय स्वाहा ॐ श्रीमहागणाधिपदजे नमः मी महागणपति मुख्यमान श्लोकं प्रणम्य शिरसा देवं गौरीपुत्रं विनायकम्

संवत्सरेण सिद्धि लभते नात्र संशय अष्टाभ्यो ब्राह्मणे लिखि ये समर्पयेत तस्य विद्या भवे सर्व गणेश प्रसाद ओ नारद जी के बोले पार्वती नंदन देव देव श्री गणेश जी की से झुकाकर प्रणाम कर करें और फिर अपने आयु कामना और अर्थ की सिद्धि के सिद्धि के लिए उन भक्त निवास का निज्ञ प्रतिस्मरण करें बकरा वक्रत जेटे मुख दूसरा दूसरा एकदत्त एक धाम एक वाले तीसरा कृष्ण पिंक काली और भूरी आंखों वाले चौथा गजबक्त आज के से मुख मुखवाले पांचवाम लंबोदर फेट फेटवाले छठा विकट विकराल सातवां विग्रह राजेंद्र विग्रहों का शासन करने वाली राजा के राज तथा आठवां धूम्रवर दोवर वाले नवम फलचंद जिसके रडार पर चंद्रमा सुशोभित है दसवा विनायक चार हवाम गणपति और बार हवाम गजान ये बाष्टाम का जो पुरुष प्रातः माध्यम और सायंकाल तीन और संध्या और पाठ करता है ये प्रभो उस कि उस किसी प्रकार के विनका विघ्न का वै रहीम रखता इस प्रकार का स्मरण सब प्रकार की सिद्धियां देने वाला है इससे विद्या विद्या धन विद्याभ धन पुत्रेच्छु पुत्र तथा मुमुक्षु है इस गणपति स्त्रोत्र का जब करे तो छप मास में इच्छित फल प्राप्त हो जाता है तथा एक वर्ष में पूर्ण सिद्धि प्राप्त हो जाती है इसमें किसी प्रकार का संदेश न है जो पुरुष इस लिखा और ब्राह्मणों का ब्राह्मणों को समर्पण करता है गणेश जी की कृपा से उससे सब प्रकार की विद्या प्राप्त हो जाती है ओम नमो ओम